भाई अगर तुम्हारे घर में भी ये कफ सिरप पड़ा है तो उसे तुरंत बाहर फेंक दो, क्योंकि भाई ये अभी तक राजस्थान में 3 और मध्य प्रदेश में 16 बच्चों की जान ले चुका है। अब हुआ यूं कि जिन बच्चों को ये दवाई प्रिस्क्राइब की गई थी या तो उनकी तबीयत बिगड़ रही है या वो अपनी जान गंवा रहे हैं। इससे पहले भी ये न्यूज राजस्थान से खूब वायरल हुई थी, जहां एक डॉक्टर ने पेरेंट्स को सेटिस्फाई करने के लिए दवाई पी के दिखाई थी, जिसके बाद ये पता चला कि भाई वो डॉक्टर खुद 8 घंटे तक बेहोश पड़ा था, जिसके चलते राजस्थान और मध्य प्रदेश समेत कुल 9 स्टेट्स में ये कफ सिरप बैन हो चुका है। क्योंकि भाई जिन बॉटल्स पे शेक वेल बिफोर यूज लिखा हुआ था वो प्रे वेल बिफोर यूज का काम कर रही है। और भाई सबसे शॉकिंग बात तो ये है कि ये सिरप पिछले 2 साल में 40 से ज्यादा बार क्वालिटी टेस्ट में फेल हो चुका है, जिसके बावजूद भी मार्केट में ऐसे डिस्ट्रीब्यूट हो रहा था जैसे कुछ हुआ ही ना हो।